ये मेरा नंबर है, ठीक है, इसको याद से अपनी जेब में संभाल के रखना, ठीक है, तो होश से, ठीक है, और मुझे सुबह फोन करना आप एक बार। यार जल्दीबाजी के चक्कर में उनसे ये तो पूछा ही नहीं कि खाना खाया नहीं खाया। मिठाई कौन सी वाली मिठाई ला के यार का? नॉर्मल आई ड्रॉप ले ले और आई ड्रॉप डाल ले। भाई देख इधर को देख, डॉक्टर तेरी चुम्मा थोड़ी लेगा आंख में, भाई डॉक्टर भी देखो आई ड्रॉप ही सजेस्ट करेगा। तो भाई आज मैं तुम्हें दिखाऊंगा ऐसा पेड़ जो गुदगुदी देने पे हिलता है, देखो। Hey guys, welcome back to my channel। कैसे हो आप लोग? होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। गाइस सभी लोग अच्छे रहो एंड वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। सो यार आज का बहुत सैड सी स्टोरी होने वाली है, ठीक है। तो ये बात है लगभग आज से 2 साल पहले की, जब मैं जॉबलेस हुआ करता था, ठीक है। सो उस टाइम पे मेरा एक एग्ज़ाम था, ठीक है, जो मतलब जिसमें मैं भी जॉब करता हूँ। तो एग्ज़ाम निकल गया था एंड उसके बाद से टाइम था इंटरव्यू लेटर का। एंड जब मेरे पास इंटरव्यू लेटर आया, ठीक है, उस टाइम पे जिस दिन मेरा इंटरव्यू था जॉब का, सो सेम डे मेरा कॉलेज का भी एग्ज़ाम था। तो मैंने बहुत रात भर सोचा, कैलकुलेस करी, तो मुझे लगा कि भाई मैं इंटरव्यू जो है मेरा वो दे देता हूँ एंड जो मेरा कॉलेज का एग्ज़ाम है उसमें ऑब्वियसली बात है मेरा अगर ड्रॉप हो जाएगा, मतलब छूट जाएगा पेपर, तो मेरे बैक आ जाएगी। तो मैं उसको जो है बैक का जो फॉर्म होता है वो भर के जो है दे दूँगा, ठीक है। एंड मैंने एक्जैक्टली वही करा एंड लकीली मेरा इंटरव्यू भी क्लियर हो गया था, जॉब भी लग। लेकिन जब से फिर मैं जॉब में लगा ना, उसके बाद फिर वो जो बैक का फॉर्म आया, मैंने बैक का फॉर्म भरा था, लेकिन फिर मैं हल्द्वानी गया था बीच में एंड सेम डे मुझे पता नहीं चला कि एकदम एग्ज़ाम आ गया था। एंड मतलब मेरी गलती थी कि मैं ध्यान नहीं दे पाया था, जिस वजह से मेरा बैक का एग्ज़ाम भी रह गया था, ठीक है। जिस वजह से मतलब कह सकते हो कि मेरा वो एग्ज़ाम छूट गया था, जिस वजह से अब शायद मेरा कॉलेज में दिक्कत आ रही है कि भाई मुझे पता नहीं चल रहा है कि मेरा अब इम्प्रूवमेंट का लगेगा, मतलब जो कुछ होता है, मतलब मुझे बहुत ज़्यादा पता नहीं है, ठीक है। तो कुछ वो सब क्या प्रोसेस है, मतलब या फिर मुझे एडमिशन दोबारा कराना पड़ेगा सेकेंड ईयर में। तो यही सब कन्फ्यूज़न चल रही है मेरे दिमाग में। तो नीरज का भी एडमिशन करवाना था कॉलेज में, तो अभी उसका 12th हुआ है तो उसको कॉलेज में एडमिशन करवाना है। मेरा भी था, तो मैं सोच रहा था कि यार आज मार्केट जाता हूँ, कॉलेज में जाके पूछ के आता हूँ कि यार कैसे होगा, क्या होगा प्रोसेस, क्योंकि यार कॉलेज तो छोड़ना नहीं है ना। एंड मैं भी अब मुझे लग रहा है मतलब कि यार मैंने गलती करी उस टाइम पे, ठीक है, मैंने बैकअप फॉर्म का ध्यान देना चाहिए था। सो अभी मार्केट की तरफ चलते हैं एंड वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। चलो चलते हैं। भाई मैं घर में बाइक की चाबी ढूंढ रहा था कि बाइक से चलेंगे, और भाई नीरज मेरी बाइक निकाल के पहले ही खड़ा हो चुका है, ये देखो। तो चले जाना, ठीक है, ओके बाय, ओके ओके ब्रो, मिलते हैं, आते रहना घर, घर तो देखा ही होगा, ओके। ये हमारी जो भाभी है ये घर पे नहीं, ये मेरे भैया की वाइफ, उनके ब्रदर है, किसी का लड़का, मतलब कजन ब्रदर। अरे कजन ब्रदर हो, लेकिन उनके ब्रदर थे तो उनको भी आना था, तो उनको छोड़ दिया। अब हमारा भी ब्रदर अभी बन गया। अब हमारा भी ब्रदर है भाई। भाई इंडिया इज माई कंट्री एंड ऑल इंडियंस आर माई ब्रदर एंड सिस्टर। नो नो नॉट ऑल बट एक को छोड़ के ऑल इंडियंस आर माई ब्रदर एंड सिस्टर। भाई इतने ट्रैफिक में नीरज की ड्राइविंग देख के मेरे को लिटरली डर सी लग रही है भाई। ये देखो, ऐसा लग रहा है भाई कहीं से एक चप्पल उड़ता हुआ आएगा और हम दोनों के गाल पे पड़ेगा। चलो भाई फिलहाल अभी मैंने ले लिया बाइक एंड अभी चलते हैं कॉलेज की तरफ। लगभग 12 बजने वाला है। भाई ये एनसीसी वाले ऐसे लगते हैं भयंकर, जैसे पुलिस वाले होंगे, सच में लगते हैं भाई मेरे को। मेरे कुछ टारगेट्स हैं अभी कॉलेज में जाके। पहले मुझे ऐसे बंदों को ढूंढ लेना है जिनको मैं जानता हूँ, फिर 2-3 लोगों का ग्रुप बना के अपने सारे काम निकलवाने हैं, ठीक है। एंड उसके बाद फिर अरे भाई मैं डर गया भाई। चलो भाई फिलहाल कॉलेज में आ गया हूँ एंड मैंने अपने बारे में तो पता कर लिया है। मेरा शायद एक्स स्टूडेंट का जो फॉर्म होता है ना वो भर जाएगा एंड अभी एक्स स्टूडेंट के फॉर्म के लिए कैफ़े में जाना है। फिलहाल अभी नीरज के लिए पता कर लेते हैं कि रजिस्ट्रेशन वगैरह का क्या सीन चल रहा है, क्योंकि इसका तो फर्स्ट ईयर में जो है एडमिशन है। एंड भाई लिटरली मेरे को अजीब लग रहा है भाई, ऐसे लोग इतने सारे लोगों के सामने ऐसे कैमरे में बोलते हुए, ठीक है। तो मैं अंदर ज़्यादा रिकॉर्ड नहीं कर पा रहा हूँ, बाकी आप लोग समझ सकते हो यार, अगर आपको भी मैं दूँ ना तो आप लोग भी नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो फिलहाल अभी चलते हैं। और ऐसा कुछ यहाँ का कॉलेज है, देखो ये बास्केटबॉल ग्राउंड है एंड ये हमारा MPPG कॉलेज है। एंड लिटरली मुझे ये भी नहीं पता कि मेरी क्लासेस कहाँ लगती है, कि यहाँ लगती है, वहाँ लगती है, वहाँ लगती है, पता नहीं कहाँ लगती है भाई, क्योंकि मैं कभी आया नहीं भाई, इसलिए मुझे अजीब भी लगता है। ये देखो भाई यहाँ पे डिबेट चल रही थी और राहुल भाई हमारी डिबेट में कभी पीछे नहीं रहते हैं। ये देखो भाई एक जवान और आ गया हमारा। भाई तुम्हारा डिबेट देखने के लिए आया हूँ मैं। देश की कंडीशन क्या हो रही है, जो अशिक्षित नेता लोग हैं उन्होंने देश की हालत बिगाड़ दी। बिल्कुल बिल्कुल, चलो चलो भाई मेरे को लोग देख रहे हैं, रहने दो। राहुल मैं भाई चल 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 भाई कॉलेज आए थे एडमिशन कराने और यहाँ डिबेट देखने के लिए बैठ गए, देखो। क्योंकि भाई दोनों जो है ना पक्ष विपक्ष में भाई वो मेरे दोस्त हैं और दोनों शार्प एकदम तगड़े। तो मुझे देखना है एक बार भाई इनकी डिबेट कैसी चलेगी। आ गए हैं एंड जो काम था वो तो हो गया। मैं सोचा था पहले डिबेट देखूंगा, लेकिन जो चीफ गेस्ट है ना हमारे जो CEO हैं और SDM वगैरह हैं, उन लोगों को आने में लेट लगेगा एंड मेरे पास इतना फालतू टाइम नहीं है ना। अभी चलते हैं। अभी फ़िलहाल चल रहे हैं नीरज के लिए मेडिसिन लेने हॉस्पिटल।
इसको ये बोल रहा है कि इसकी आंख में दर्द हो रहा है, तो इसको दिखा के आते हैं डॉक्टर को। और ये देखो भाई, ये ज़ॉम्बीज़, ये भाई ये ज़ॉम्बीज़ ना, ये ऑटो वाले भाई, ये कहीं से भी काट देते हैं भाई, इनको मतलब ही नहीं है, ये तो सोचते हैं भाई इन्हीं की रोड है। ये होते हैं ज़ॉम्बी असली वाले, टुक टुक, ये देखो, ये कोई मतलब ही नहीं है, इसीलिए ज़ॉम्बीज़ हैं भाई, ये ज़ॉम्बीज़। भाई तेरे को इमरजेंसी में दिखाएंगे यार, कोई ड्रॉप वगैरह बता देते ना इसको, पूछ ले भाई। देखो मैं इससे सही नहीं बोल रहा हूँ, इसको डॉक्टर नहीं मिल पा रहा है अभी, ठीक है, इससे मैं बोल रहा हूँ तो एक काम कर, एक नॉर्मल आई ड्रॉप ले ले और आई ड्रॉप डाल ले। भाई देख इधर को देख, डॉक्टर तेरी चुम्मा थोड़ी लेगा आँख में कि लव बाइट लेगा और तेरा आँख सही हो जाएगा। भाई डॉक्टर भी देखो आई ड्रॉप ही सजेस्ट करेगा, क्योंकि आँख के लिए आई ड्रॉप ही आती है। बाइक उधर है, ठीक है, आई ड्रॉप ले लेते हैं। लो फिलहाल अभी घर को ही चलते हैं, मुझे अभी जिम भी आना है, अभी मेरे को टाइम नहीं मिलता। चलो भाई फिलहाल खाने के लिए बैठ गए थे, तो भूख लग रही थी। भाई तेरे को कैसा लगा भाई कॉलेज जाके? मैं कॉलेज में पता एक चीज़ पता चला, हर किसी चाहे बंदा कैसा भी हो दिखने में या छपरी हो कैसा भी, हर किसी के पास लड़की थी वहाँ पे। मतलब दोस्त भी हो सकते हैं वो, लेकिन उनका हाँ जो भी थे चल तो रहे थे भाई। उनका भाई साथ में बात करने का तरीका और वो थोड़ा कैजुअल था, तो फिर हम उसको जज नहीं कर रहे हैं, लेकिन हम बता रहे हैं भाई कि कॉलेज लाइफ मस्त होती है भाई, जो हम नहीं जी पा रहे हैं अभी। मैं अब हम अपनी ज़िंदगी में खुश हैं वैसे, लेकिन हम आज देख के आए कि भाई कॉलेज में भी मज़े होते हैं यार, लोगों के मज़े करते हैं भाई कॉलेज में। हमारा मन कर रहा है कि हम इस टाइप से कॉलेज जाएंगे। मेरा नहीं कर रहा है यार अभी भी, मेरे को नहीं जाना, लेकिन मैं बता रहा हूँ कि भाई लोग मज़े ले रहे हैं भाई कॉलेज में। घर से रामनगर, रामनगर से घर, घर से ब्लॉग, बस इसी में काट रहे हैं भाई। भाई धूप सच में बहुत तेज़ है यार, ओढ़ ही लेता हूँ यार, भाड़ में जाए भाई चीज़ें, कोई दिक्कत नहीं है भाई। लोग यही तो कहेंगे नीरज लड़की घुमा रहा है, बस कोई दिक्कत नहीं है। वैसे यार मुझे दिक्कत नहीं थी, क्योंकि मेरे थे, मतलब मैं जानता हूँ किसी को तो वो भी करवा देती है इस चीज़ में हेल्प मेरी, लेकिन मेरे को मेन चीज़ है कि भाई किसी की हेल्प की ज़रूरत नहीं पड़ी, और मेरा जो काम है वो सीधे वे में ही हो गया, ठीक है। वरना देखा जाता है यार, मैं भाई साल तो बर्बाद नहीं होने देता, एंड मैं बहुत टाइम से पता भी कर रहा था इसी चीज़ के लिए कि मतलब एग्जामिनेशन फॉर्म कब आएगा, ये सब कब होगा। बाकी देखते हैं यार, अभी हो जाए तो बढ़िया ही है। क्या बोलूँ भाई मैं, भाई बंद हो जाए कैमरा। अरे भाई अभी हमारे गांव के बीच में एक ब्रिज पड़ता है, तो हम लोग यहाँ पे रुक गए थे, क्योंकि मेरा मन था यार कि मेरे पे फ़ोटोज़ वगैरह बहुत ज़्यादा पड़ी नहीं है, एंड मैं स्टोरीज़ वगैरह लगाना मुझे पसंद है, फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक करना, तो मैंने सोचा यार थोड़ा टाइम स्पेंड कर लेता है। तो ये हमारे गाँव को जाने वाला रास्ता है, एंड ये ऐसा कुछ रास्ते में ब्रिज पड़ता है, तो मैंने सोचा यार चलो कुछ फ़ोटोज़ क्लिक करते हैं। तो फिलहाल एक दो फ़ोटो क्लिक करते हैं, उसके बाद चलेंगे घर को, ठीक है। एंड देखो यार धूप कितनी तेज़ लगी है भाई, एंड ये देखो भाई तुम्हारे भाई ने आज कुर्ता पहना हुआ है यार, नहीं ये पहना हुआ है भाई, डर भी लग रही है यार, टाइगर वाइगर भी आता है, ठीक है। फटाफट क्लिक करते हैं फिर चलते हैं। तो भाई फोटोज वगैरह भी क्लिक हो गई, अब चलते हैं भाई। आज मेरे को अलग ही लग रहा है यार, ये देसी वाला गामा के वाला गाना गाने का मन कर रहा है, इसको मफलर को उड़े आज ज़्यादा ही अच्छा लग रहा है भाई, अच्छी वाइब आ रही है आज मुझे, ठीक है। चलो यार ज़्यादा अच्छी वाइब नहीं लेते, फिलहाल घर चलते हैं, वरना अगर टाइगर आ गया ना वो हमारी वाइब ले लेगा यार बढ़िया करके। तो भाई आज मैं तुम्हें दिखाऊंगा ऐसा पेड़ जो गुदगुदी देने पे हिलता है, देखो तो ये प्रूफ है। देखो भाई किसी को यकीन नहीं आ रहा ना, तो क्यारी गांव आ जाना, मेरे को फोन कर देना, मैं मिला दूंगा इस पेड़ से, ठीक है। ये देखो, ये देखो पेड़ भी दिखा दे भाई ऊपर, हिलने लग गया, और बाकी देखो अगल बगल नहीं हिल रहे हैं, बस यही हिल रहा है भाई। देखो इसको गुदगुदी दो और ये पेड़ हिलता है, देखो हवा रुकने देते हैं भाई, पहले हवा रुक, ठीक है, हवा रुक गई, अब पेड़ दिखा दे पहले कि अब पेड़ जो है बहुत कम हिल रहा है, मतलब हिल नहीं रहा है, ठीक है ना के बाद अब मैं इसको गुदगुदी देता हूँ। देखो हिलने लग गया भाई पेड़ पूरा, है ना। हाँ अबे होता है भाई, मैंने करके देखा है भाई। हमारे नेचर में बहुत कुछ है पता है, एक छुई मुई प्लांट होता है, उसको छुओ तो वो पत्ते लीफ बंद कर देता है। एक प्लांट ऐसा होता है उसको आप पकड़ोगे आपके हाथ में ब्लड आ जाएगा, मतलब खून सा आ जाएगा, ठीक है। और एक ऐसा होता है कितना पानी डाल दो उसमें पानी नहीं पता नहीं चलता, मतलब बहुत कुछ है भाई। मैं नेक्स्ट टाइम कोशिश करूंगा ब्लॉग में दिखाने की, ठीक है। आज मैंने तुम्हें एक प्लांट दिखाया, इसलिए भाई तुम्हें अब सब्सक्राइब करना पड़ेगा और लाइक भी करना पड़ेगा, तो और कमेंट में बताना पड़ेगा ये लोकेशन कहाँ पे है भाई, हमें भी बताओ, फिर हम तुम्हें बताएंगे। कमेंट में बताना, अगर कमेंट करेंगे ना लोग कि वो पेड़ के बारे में भी दिखाओ करके, जिनके जिसमें से जो रेड में ब्लड सा बता रहा हूँ वो निकलता है, एंड वो छुई मुई वाला, तो भाई मैं पक्का वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो मुझे कमेंट से बताना। ओ भाई भाई ये डर गया भाई, मैंने थोड़ी सी उछाले डर गया। पता है मैं जब जॉब पे जाता हूँ ना, तो मेरी दीदी मेरे पीछे बैठी रहती है, तो मैं हमेशा उसको जैसे एकदम होता है ना, एकदम से एकदम क्लच छोड़ो तो ऐसे बंदा पीछे से गिर जाता है पीछे को, तो मैं हमेशा यही करता हूँ। दीदी मतलब मोस्टली जो ना गिरने वाली होती है, एक बार तो दीदी की पाँव यहाँ तक पहुँच गया, तो मैंने पाँव पकड़ के दोबारा नीचे करा उसका, मतलब उसको बचाया मैंने ही।
मैंने ही गिराया भी और मैंने ही बचाया भी। देखो भाई कितना अच्छा हूँ भाई मैं, कितना अच्छा भाई हूँ मैं। ये देखो भाई ऐसे हाथ छोड़ के भी चला लेता हूँ देखो, वो भी नीचे उतार में, और सामने मोड़ आ रहा है गाइस, देखी जाएगी गाइस। नो गाइस, नो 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 नो, गिर गया भाई। लेकिन इसको घर में मत करना यार, ये सब मजाक कर रहा हूँ भाई मैं इन सब चीज़ों को प्रमोट बिल्कुल नहीं करता हूँ, ये सब नहीं करना चाहिए, ये मजाकखोरी होती है। और कभी कभी हम पहाड़ियों में एक कहावत होती है ना कि खेल के बेल हो जाते हैं, तो वही हो जाता है भाई, मजाक मजाक में भी कई बार बहुत कुछ हो जाता है, तो मत खेलो भाई। चलो भाई फिलहाल बाइक खड़ी कर दी है एंड अब जा रहे हैं घर को। यार ये रास्ते का कुछ करना पड़ेगा यार, ये तो भाई बहुत थका देगा यार। भाई मैं प्रधानमंत्री के लिए उठ रहा हूँ, मुझे वोट देना, मैं रास्ता इसको वोट देना भाई, ये प्रधानमंत्री के लिए उठ रहा है। फुल सपोर्ट करो भाई। हाँ दे देना। रास्ते बनाऊंगा। नरेंद्र मोदी जी इसके नाना जी हैं भाई। हाँ इसको उठा रहे इस बार अपनी सीट से। जिसके यहाँ रोड खराब है कमेंट कर दो, मैं वहाँ की रोडें सही। हाँ ये रोडें बनवाएगा देखो भाई, तो ये प्रधानमंत्री थोड़ी बनेगा, ये PWD में वो बनेगा, जेई रोडें बनवाएगा। नहीं मैं प्रधानमंत्री बजट पास बजट सब मैं दूंगा भाई बजट पास प्रधानमंत्री थोड़ी करता है भाई। मैं दूंगा बोल रहा हूँ, मतलब सही मुझे नहीं लगा था, बजट वगैरह सब मैं दूंगा भाई मुझे भी नहीं पता है वैसे, क्या पता करता भी होगा। थोड़ी देर रेस्ट करता हूँ, उसके बाद थोड़ी देर में मिलता हूँ, ठीक है। चलो भाई फिलहाल अभी मैं रेडी हो गया हूँ जिम के लिए एंड मैं थोड़ी देर रेस्ट करके आया, क्योंकि मैं आजकल बहुत लेट सो रहा हूँ यार, मैं आजकल बहुत बिगड़ गया हूँ, ठीक है। एंड आजकल पता नहीं मेरे को क्या हो रहा है कि मैं दिन का खाना स्किप कर दे रहा हूँ, मतलब मुझे भूख ही नहीं लग रही है, ठीक है। मैं दिन का खाना अभी खा के आया हूँ 4 बजे से। ये देखो भाई ये महाराज अब आ रहे हैं भाई, इतना लेट। हेलो सर, आप हमेशा हमें बुलाते हो पहले आओ करके। मेहमान आए, मिठाई लाए। ओ भाई लौंडे के घर में मेहमान आए हैं यार, मिठाई लाए। अभिनव को दे यार, अभिनव खाएगा मिठाई। कौन मेहमान है? मिठाई कौन सी वाली मिठाई ला के यार का? अबे क्या है? अबे तू पागल है क्या भाई? क्या लेकर आ गए? बाप रे, इसने तो मार दिया था भाई यार। अबे दिखा, अबे रुक अबे दिखा तो सही। खतरनाक है भाई ये। अबे ये कहाँ से ले आया भाई? ये भाई रास्ते में मरा हुआ था सांप, तो मैंने सोचा क्यों ना नदी में डाल दिया ना। वो हाथ डाल रहा था कि फटाफट मिठाई लूंगा करके। अबे जिंदा होता तू है। पागल है भाई। सांप लेके जा रहा है। ये भी पकड़ रहा है भाई, पन्नी को ऐसे चेक कर रहा है पन्नी में क्या है, फिर डर गया भाई, फिर बोल रहा है भाई सांप लेके जा रहा है भाई। आज हमारा लेग डे भाई, और लेग डे में तुम्हें पता है क्या होता है? कुछ नहीं होता है, खाली बकैती होती है। मजाक कर रहा हूँ भाई। चलो भाई फिलहाल वर्कआउट हो गया है एंड अब जा रहे हैं हम घर को। भाई ये देखो भाई हम लोग घर को जा रहे थे। अब उतर जाओ। क्यों? पैदल आओ खुद। ओए पैदल मत बोल यार भाई। इस बंदे ने हमें जंगल के बीच में उतार दिया, बोल रहा है कि इसके टायर में हमारी। ओए दिखा तो दे भाई, रुक जा। ये देखो भाई, ये देखो भाई। भाई चलो आज हम लोग जल्दी आ गए थे भाई जिम से, कि घर जाके रेस्ट करेंगे, आराम से खाएंगे। और ऊपर से लेग डे मार रखा और ये हमें पैदल चलवा रहा है भाई बंदा। और हाथी भाई, ये रोज क्या हो रहा है? अरे कुछ है आगे, देख आग चमक रही है भाई। रहने दो यार, जल्दी जल्दी चलो यार गाइस, मिलता हूँ आगे। देखो भाई कितना गंदा बंदा है भाई, देखो कितना आगे चला गया भाई जंगल में छोड़ के। ओए मैं मत कर भाई, ये देखो मुझे डरा भी रहे हैं भाई अब ये बंदे। ये पार्टनर होते हैं ऐसे, सोचो। पत्थर फेंक रहा है भाई, बच्चा समझ रहा है भाई। ये देखो भाई अब आया असली आर्टिस्ट सामने हमारे। भाई देखो इतनी खराब किस्मत है भाई हमारी। भाई जंगल के बीच से वापस आ रहे हैं और देखो अबे मार्केट पहुंच गया, पहले टायर सही करवाते हैं उसके बाद जाएंगे फिर। भाई देखो पहले टायर पंचर हुआ, अब एक सीन और हो गया कि भाई वो बंदा गायब हो गया। हम लोग पैदल आ रहे थे, बाइक से गया, अब वो पता नहीं कहाँ चला गया। और मेन चीज़ है भाई देखो दोनों फ़ोन हमारे हाथ में है, एक फ़ोन गौरव का और एक फ़ोन उसका है। भाई कहाँ ढूंढेंगे अब उसे यार? मिल गया भाई, मिल गया भाई, मिल गया भाई। तुझे पता है कितना पैदल चल के आ रहे हैं भाई हम, सिर्फ तेरे को ढूंढते हुए भाई। तेरा फ़ोन भी भाई हमारे पास ही था भाई। दिखा फ़ोन, दिखा, ये देख फ़ोन तो ले लिया कर अपने साथ भाई। इसने कहा मेरे पास है फोन। अबे यार भाई मेरे को तो लगा था पैदल ही जाना है भाई घर। नहीं मतलब क्या दिक्कत क्यों रही खाने की? मैं घर से निकला हूँ तो 4 दिन हो गए मेरे को, परेशान हो गया। परेशान क्यों हो फिर? परेशान काम ही नहीं है। काम नहीं है, जॉब नहीं है आपके पास? क्या आता है आपको काम करना? होटल में। होटल में क्या करते हो? होटल में मतलब किचन में कर लेते हो? क्यारी में करोगे? पक्का? कहीं नहीं लगा था। लेकिन फिर पीना ही ना छोड़ना पड़ेगा। सब बंद होगा। बंद होगा ना सब? पक्का? प्रॉमिस करना पड़ेगा मुझसे। सब छोड़ दोगे? फोन है आपके पास? फोन नहीं भी है तो मैं कर दूंगा, लेकिन ये ड्रिंक छोड़नी पड़ेगी आपको। वहाँ है जानने वाले हैं, अच्छे कॉन्टैक्ट से लग जाओगे, कोई बात नहीं। बताओ देख लो यार। भैया 1 मिनट पेन मिलेगा?
ये नंबर लिखना था, फ़ोन नंबर। यार फ़ोन नंबर लिखने के लिए भी अब मुझे ढूंढना पड़ेगा। चलो भाई फिलहाल मैंने अपना फ़ोन नंबर लिख दिया है। अब मैं भैया को दे देता हूँ अपना नंबर। अंकल ये मेरा नंबर है, ठीक है, इसको याद से अपनी जेब में संभाल के रखना, ठीक है, थोड़ा होश से, ठीक है, और मुझे सुबह फ़ोन करना आप एक बार, ठीक है, लेकिन याद से मुझे करना फ़ोन, याद से, ठीक है। मैं बात कर लूँगा, अभी जाके बात कर लूँगा ना 2-3 जगह पे, ठीक है। और थोड़ा ख्याल रखो, ये ड्रिंक व्रिंक मत करा करो यार। जॉब पक्का है, लेकिन प्लीज़ सुधर जाना, फिर ड्रिंक नहीं करोगे मेरे से। ना बिल्कुल नहीं करूँगा। भरोसा कर रहे हो? ना भरोसा कर रहा हूँ। देख लो, ठीक है। हाँ फिर ड्रिंक मत करना प्लीज़। बिल्कुल नहीं करूँगा। और मैं सुबह फ़ोन करूँगा, प्रॉमिस करो, पहले प्रॉमिस करो, ऐसे बोलो, ऐसा बोलो, मैं सुबह फ़ोन करूँगा, बोलो। मैं सुबह कॉल करूँगा और मुझे जॉब मिलेगी। बिल्कुल मिलेगी, और मैं दूंगा, और मैं वीडियो में भी बताऊंगा कि मैंने दे दी जॉब। हाँ जी, ठीक है, आपको जॉब के लिए ज़्यादा नहीं भटकना पड़ेगा। ओके, अब थोड़ा घर वालों का ध्यान दो, अभी मैं चल रहा हूँ, मुझे लेट है यार। जल्दीबाजी के चक्कर में उनसे ये तो पूछा ही नहीं कि खाना खाया नहीं खाया। अब मुझे फ़ोन करना, अब सुबह हाथ मिलाओ, पक्का फ़ोन करना, मैं जॉब का करूँगा आपका, ठीक है। और नंबर रख लिया? रख लिया। ठीक है, चलो बाय अंकल, ध्यान देना, ठीक। और रहोगे कहाँ? सारी की बात है। बिल्कुल क्यारी में है ना रहने का? चलो ठीक है, खिला देना अंकल, ठीक है, थैंक यू। चलो भाई फिलहाल खाने का भी हो गया उनके। अब वो कल अगर मुझे फ़ोन करेंगे ना लिटरली, तो भाई मैं पूरी कोशिश करूँगा भाई की पूरी जॉब दिला दूँ, क्योंकि मुझे वो थोड़े जेन्युइन ही लग रहे हैं कि यार वो यार रोने को, मतलब भाई वो उतने जेन्युइन नहीं थे, लेकिन यार वो एक होता है ना एक इमोशन सा अजीब सा, वो बोल रहे थे कि यार उनको जॉब सच में चाहिए। किसी को खाना खिलाना कोई गलत नहीं है। नहीं खाना तो खिला ही सकते हैं, पैसे दिए ही कहाँ। वो जेन्युइन तो नहीं लग रहे थे, बट हमने अपनी तरफ से खाना हाँ, खिला दिया उन्हें, अपनी तरफ से एफर्ट दे दिए। हाँ, रियल भी होंगे और अगर सच में नीड होगी उनको जॉब की ना, जॉब की सच में नीड होगी, तो वो मुझे कल पक्का फ़ोन करेंगे, और मैं प्रॉमिस कर रहा हूँ भाई, मैं पक्का जॉब करवाऊंगा, चाहे कहीं करवाऊँ मैं। चलो भाई फिलहाल अभी घर पहुँच गया हूँ, एंड आज का व्लॉग मैं यही एंड कर रहा हूँ। एंड उम्मीद कर रहा हूँ यार जिनको अंकल को मैं अपना नंबर देकर आया हूँ, वो कल मुझे फ़ोन करें ताकि मैं उनकी हेल्प कर सकूँ, उनको जॉब दिला सकूँ, ठीक है। एंड वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, एंड सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है। अब मैं जा रहा हूँ, गुड नाइट, बाय, सो जाओ।